दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप छींकते हैं तो आपके आसपास के लोग ब्लेस यू क्यों बोलते हैं? इसके पीछे काफी सारी थ्योरीज है, जिनमें से एक थ्योरी कहती है कि 14th सेंचुरी में रोम में एक डेडली डिसीज बहुत तेजी से फैल रहा था। ये डिसीज था ब्यूबोनिक प्लेग। इसे ब्लैक डेथ भी बोला जाता था। इसलिए जब भी कोई इंसान छींकता था तब लोग उसे गॉड ब्लेस यू कहते थे, ताकि वो इस डेडली डिसीज से पीड़ित न हो।